हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोल्ड्रेक्स गो टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट का यूज कब किया जाता है। इस टैबलेट का यूज जुखाम होने पर, नाक से पानी आने पर, छींके आने पर और हल्का बुखार, सिर दर्द, सिर में भारीपन रहने पर तो इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं। जुखाम के लिए बहुत अच्छी टैबलेट है। इसमें पैरासीटामोल भी होता है 325 mg और सिट्राजिन वगैरह होते हैं। बहुत ही अच्छी टैबलेट है जुखाम के लिए। आप अपने डॉक्टर की सलाह से इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं।